दोस्तों घर से मैं जो है ना किचन का वेस्ट वगैरह लेके आया हूँ। जितना भी किचन का वेस्ट वगैरह होता है वो आके मैंने पहले डाल दिया है। तो सारे परिंदे अपने अपने केजों में बंद हैं, अभी तक मैंने खोला नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, अभी मैं फार्म पे आया हूँ तो सारे परिंदे अपने अपने केजों में बंद हैं। वो देखें, वो वहाँ से केज शुरू हो रहे हैं तो ऐसे आ रहे हैं। तो दोस्त, हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो आइए चलते हैं वीडियो की। पहले केज में जो है ना कोंज बंद है, दूसरे में बड़ी वाली डग्स बंद है, तीसरे में जो है ना मुर्गाबी और दूसरे मग बंद है, चौथे में फाख्ता बंद है और पाँचवें में लक्की कबूतर बंद है और छठे में जो है ना मिक्स मुर्गियाँ बंद है, हर किस्म की मुर्गी है। और सातवें में क्या नाम है, ऑस्ट्रेलियन तोते और दक्कनी तितर उसमें बंद है। तो देखें दोस्तों, इस वाले केज में कोंज बंद है, ये देखें यह ताला लगा हुआ है। और इसके बराबर वाला केज जो है इसके अंदर बड़ी वाली डग्स बंद है, ये देखें। और इस वाले केज में दोस्तों मुर्गाबी और मग नर मादा मग बंद है और नर मादा मुर्गाबी बंद है, ये देखें। आगे चलते हैं। इस वाले केज में जो है ना फाख्ता बंद है, ये देखें। जाली के ऊपर से वीडियो दिखा रहा हूँ, दो नीचे हैं और दो ऊपर बैठे हैं। इस वाले केज में टोटल जो है ना मैक्स मुर्गियाँ बंद हैं, ये देखें, आपको नज़र आ रही होंगी। मुर्गियाँ भी हैं, चकोर भी हैं और नार मादा पीरू भी हैं। देसी मुर्गियाँ, फैंसी मुर्गियाँ सारी जो है इस वाले केज में बंद है। दोस्तों, इस वीडियो की यहाँ तक एंड करते हैं। मिलते हैं कल आपको न्यू वीडियो में। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।